आप सभी लोग। तो गाइस अभी अभी मेरे घर पे एक पैकेज मैंने रिसीव करा है, तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है और अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग करते हैं। चलिए मेरे साथ आए। तो गाइस चलो फटाफट से हम इस पैकेज को खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर से क्या निकला है। तो हमने ये ओपन कर दिया है। इससे ही खुलेगा। गाइस हमें कुछ इश्यूज की वजह से सीजर यूज करनी पड़ रही है, वो कटर से ओपन नहीं हो रहा है। तो एक काम करते हैं, हम इसको आपसे खोलने के बाद ही मिलते हैं। मेरा पैकेज खुल चुका है, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। और ये बहुत ही अच्छे से बबल रैप करके दिया हुआ है इन्होंने। सैटिस्फाइंग। चलिए इसको हम फटाफट से खोलते हैं। एक डब्बा सा दिया हुआ है। ओके, ये कुछ ऐसा सा निकला है इसके अंदर। तो ये है एक चीज, और ये एक पेन निकला है, एक ग्लास का है। ये ग्लास का है, इसको रखना, ये ऐसे रखते हैं इसके ऊपर। और ये किंक बॉटल है, वेरी वेल्दी। तो गाइस ये है एक ग्लास पेन। तो अभी हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। तो वीडियो बंद करेंगे। इस पेन को यूज करने के हमारे कुछ रूल्स होते हैं। जब भी आप इससे लिखने बैठोगे तो आपको एक हैंकी लेके बैठना पड़ेगा। मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ क्यों। तो फटाफट से हम इससे लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर का ही उतारते हैं। ये कितना अच्छा लग रहा है। इसको साइड में रखो। अब इस इंक बॉटल को खोलते हैं। ये रेड कलर का है, तो हमें इसके अंदर इसको डिप करना है। इसको ऐसे ऊपर को कर देना है। देखो ये कलर नीचे जा रहा है, ठीक है। अब इससे लिखने का ट्राई करते हैं। वाह, ये कैसे लिख रहा है। तो गाइस ये कैलीग्राफी पेन भी कहलाता है। तो हम इससे ना कैलीग्राफी भी कर सकते हैं हल्की हल्की। अगर आपको कैलीग्राफी करनी नहीं आती है तो आप फेक कैलीग्राफी कर सकते हो। जैसा आपको जो पहले लिखना है वो आप लिख दो, और उसके बाद आप वो कर दो। तो गाइस जैसे अभी हमने इस पेन से लिखा है, तो अब आपको इसे साफ करना है। तो सबसे पहले हम इंक बॉटल को बंद करते हैं। हमने इस इंक बॉटल को बंद करा और हमें एक पानी का ग्लास लाना और इसके अंदर डिप कर देना है। दोनों देखना, पास लाओ डिजाइन कैसा बन गया इसके अंदर। तो इसको अंदर डिप करके रखना है और थोड़ा सा शेक करना है। तो अब आपको इसको अगर वापस से यूज करना है तो आपको हैंकी से इसको सॉफ्टली से प्रेस करना है। और सॉफ्टली इसीलिए क्योंकि ये पूरा ग्लास का बना हुआ है, तो अगर ये टूट गया तो इसका ग्लास हो जाएगा। तो अभी हमने इसको साफ कर दिया, तो अब हम इसे वापस से लिख सकते हैं। तो इसके अंदर टिप करते हैं और ऊपर ले आता है। मुझे कितना अच्छा लगता है।
और गाइस इसका एक ये भी फायदा, अगर आप ये भी पकड़ोगे ना तो ये इंक लीक नहीं करेगा, बस यहाँ से पकड़ोगे तभी ये लिखेगा, देखो। तो अभी हम इसे थोड़ी और कैलीग्राफी करते हैं। ऑलराइट, तो एक काम करते हैं, हम कुछ ड्राइंग करके देखते हैं ना। चलो, तो अभी हम क्या ड्राइंग करें, आप बोलो। गाइस अब हम इससे ड्राइंग बना रहे हैं, एक सुंदर सा डिजाइन। तो चलो स्टार्ट करो। सबसे पहले हम ऐसे से कितनी सुंदर सी चीजें बन जाती है ना। कैलीग्राफी बना, पर इसको हम ड्राइंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। If you want, you can use it for drawing. तो मैंने इसको बाय करा है Amazon से, अगर आपको भी करना है तो आप भी बाय कर सकते हैं इसे। और आपने मेरी वीडियो तो देख ही ली है, तो आपने इसको सीख भी लिया होगा कि इसको कैसे बनाना है। ये बहुत ही स्मूथ चलता है और पेन। तो शायद से अब इंक थोड़ी थोड़ी खत्म हो रही है। अब इंक थोड़ी थोड़ी खत्म होने लग रही है। आपको इस चीज का भी ध्यान रखना है कि वन डिप में ये पूरे पूरे सेंटेंस नहीं लिख पाएगा, आपको इसे बार बार डिप करना पड़ेगा। वैसे स्मूथ चल रहा है, बहुत स्मूथ। आवाज भी नहीं आ रही है लिखने की। तो चलिए, तो गाइस अगर आपके पास वो कलर नहीं है जिससे आपको लिखना है, तो आपको सिंपली एक ब्रश लेना, उसको पानी में डिप करना है, और कोई भी आपके पास अगर वाटर कलर है तो उसे लेना है और पेन की निब पे ऐसे लगा देना है। आपको पेन की निब पे ऐसे लगा देना है। तो अब देखते हैं क्या ये ब्लैक कलर से लिखेगा। यस, तो आप इससे ऐसे भी कर सकते हैं। देखा है कितनी अच्छी बात है इसकी। आप किसी और कलर से भी इसे लिख सकते। आज की वीडियो के लिए बस इतना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल में सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।